मेरा बच्चा कहाँ चला गया? उस दिन के बाद सभी बच्चे समझदार बन गए और हमेशा साथ रहने लगे। दोस्ती और परिवार सबसे जरूरी है। मम्मी, हम यहाँ हैं। पापा, हमें बचाइए। आवाज सुनकर खरगोश और चूहा जल्दी वहां पहुंचे। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि दोस्ती और एकता से हर मुश्किल आसान हो जाती है। हरे भरे जंगल में सुबह का सुंदर समय था। खरगोश और चूहा अपने बच्चों के साथ बाहर निकलते हैं। बचाओ, जंगल में आग लग गई। अब क्या करेंगे? डरो मत, हम सब मिलकर अपने जंगल को बचाएंगे। एक सुंदर जंगल में एक प्यारी बत्तख फैमिली रहती थी। हमने जंगल बचा लिया क्योंकि हम सब साथ थे। सच्ची दोस्ती सबसे बड़ी ताकत होती है। जो मिलकर रहते हैं वो हर मुश्किल जीत जाते हैं। एक सुंदर जंगल में कई जानवर मिलजुल कर रहते थे। वहाँ एक बहादुर शेर, समझदार हाथी, प्यारा खरगोश और शरारती मंकी थे। चलो खेलो। मैं भी खेलूंगा। मैं सबसे तेज। सब मिलकर खेलेंगे। वाह, भालू, शेर,